नमस्कार आपण देखुछन्ति खबर फटाफट आज छारु आरंभ होछि सीबीएसई दशम द्वादश श्रेणीर टर्म टू परीक्षा प्रति विषय परीक्षा दिन 10:30 रु आरंभ हेबो ओडिसा रो 7412 केन्द्र रे पाखा पाखी 70000 पिला एथरो परीक्षा देउछन्ति ऑफलाइन मोड रे बाकुथिबा परीक्षा पाखा पाखी 50 दिन धरि चालिबो दशम श्रेणी परीक्षा मे 24 रे शेष हेबो द्वादश श्रेणी परीक्षा जून 15 रे सरिबो छात्र छात्रिनको सुविधा पई एथरो दुईटी विषय मथरे बडो व्यवधान दिया जायछि ভাণিজী দেহরে নিয়া লগাই দেলা মামু ব্রহ্মপুর বৈদ্যনাথপুর থানা বিদ্যানগর অঞ্চলরে এভাবে ঘটনা ঘটেছে ভাণিজী দেহরে কিরোসিন ঢালি নিয়া লগাই দিয়েছে মামু গুরুতর অবস্থায় ভাণিজীকে এমকেসিজি হসপিটালে ভর্তি করা যায়েছে পরে অবস্থা গুরুতর হওয়ারু তা কটক বড় ডাক্তারখানা নিয়া যায়েছে নাবালিকা ভাণিজী দেহরে মামু কাহিকি নিয়া লগাইলা তার কারণ জড়া পড়ি নাই ঘটনার বৈদ্যনাথপুর পুলিশ পৌঁছি মামু কটক রক্ষী তদন্ত করুছে পুরী জেলা চন্দনপুর অঞ্চলের বোমামাড় জানকাদেইপুর বাসুদেইপুর ছকরে তিনটি বোমামাড় হয়েছে পূর্ব সতর্কতা বোমামাড় হয়ে সন্দেহ করা যাচ্ছে বোমামাড়ুর প্রকৃত কারণ জড়া পড়ি না চন্দনপুর থানা পুলিশ ঘটনার তদন্ত করছে পারাচুরীকে নিয়ে বোমামাড় ঘটনা পৌরসংস্থা এনফোর্সমেন্ট অধিকারী কাশীনাথ মহারণা এতলাক্রমে কুম্ভারপড়া পুলিশ দ্বারা দুই অভিযুক্ত গিরফ হয়েছে দুই অভিযুক্ত ভিতরে অনেক জন নাবাড়ক আউ জন নরেন্দ্রকোণ অঞ্চলের 19 বর্ষীয় হিজাবুল রহমান হিজাবুল কোর্ট চালান করা যাইতিবা বেলে নাবাড়ককে জুভেনাইল জাস্টিস বোর্ডে হাজর করা যাইছে জগৎসুনকর্ষরে 5টি সচিব ভিকে পাণ্ডিয়ান মা সারলা মন্দিরে বুলি দর্শন কলে ভিকে পাণ্ডিয়ান মন্দিরের উন্নতিমূলক কার্যর সমীক্ষা করেছেন 5টি সচিব সহ বরিষ্ঠ অধিকারী উপস্থিত ছিলেন মন্দির পরিদর্শন সহ বিভিন্ন উন্নয়নমূলক কার্য বাবদরে আলোচনা করেছেন 5টি সচিব সেবায়ত পূজক ও জেলা প্রশাসন সহ বিভিন্ন সমস্যা নিয়ে আলোচনা হয়েছে এসহ যাত্রী রহবা পারিপার্শ্বিক স্থান বুলি দেখিছেন 5টি সচিব ভিকে পাণ্ডিয়ান ড্রাইভরকে মহঙ্গা পড়া রাজধানীরে মিলি রালি বেড়ে হিংসা ভিয়াই ড্রাইভরক বিরোধে কমিশনারেট পুলিশের আকশন দুই জনক গিরফ করেছে ক্যাপিটাল থানা পুলিশ 30 জেলার 180 জন ড্রাইভরক চিহ্নট করেছে পুলিশ সিসিটিভি সোশিয়াল মিডিয়া গণমাধ্যম ভিজুয়ালক আধার করে চিহ্নট করা যাইছে ড্রাইভর মহাসংঘর সভাপতি সম্পাদক সমেত 5 জনক নোটিস করেছে কমিশনারেট পুলিশ ক্যাপিটাল থানায় হাজির হয়ে বিশৃঙ্খলা করে ড্রাইভরক তথ্য দেওয়া নির্দেশ দিয়েছে পুলিশ গত 18 তারিখ সকাল সকাল রাজধানীকে কবজা করেছিল হাজার হাজার ড্রাইভর দীর্ঘ সময় ধরে রাজধানীর বিভিন্ন ছকরে ট্রাফিক সমস্যা উপজিছিল এহাকু নেই কার্যানুষ্ঠান জারি রাখিছে পুলিশ প্রবল গ্রীষ্ম প্রবাহকে নিয়ে রাজ্য সরকারক বড় নিষ্পত্তি মঙ্গলবারঠু 5 দিন পাই সমস্ত সরকারি ও ঘরোয়া স্কুল ছুটি ঘোষণা করেছে বিদ্যালয় ও গণশিক্ষা বিভাগ নিষ্পত্তি অনুসারে 30 তারিখ যায় সব স্কুল ছুটি রহব এই সময় ভিতরে হওয়াকু ম্যাট্রিক ও যুক্ত দুই পরীক্ষা চালু রহব সেপরে 30 তারিখ পরে গ্রীষ্ম স্থিতি দেখি পরবর্তী নিষ্পত্তি নিয়াযিব অহরাত্র ধারণার আয়কর বিভাগ কর্মচারী সংঘ কেন্দ্রীয় প্রত্যক্ষ কর বোর্ডর নীতি বিরোধ করে আয়কর কর্মচারী ভুবনেশ্বর আয়কর ভবন সম্মুখে দুইদিনিয়া ধারণা দিয়েছেন কর্মচারী ও আয়কর অধিকারীকে পদোন্নতি নিযুক্তি নিয়মাবলীর চূড়ান্তকরণ এবং অন্তরাজ্য বদলি কর্মচারী সংঘর প্রমুখ দাবি রয়েছে আয়কর বিভাগ কর্মচারী দীর্ঘদিনের দাবিগুড়ি পূরণ করিপারে কেন্দ্রীয় প্রত্যক্ষ কর বোর্ড টাড়টুড় নীতি অবলম্বন করুথিবা অভিযোগ হয়েছে প্রতিবাদে ভুবনেশ্বরে চালিথিবা আয়কর মহানির্দেশক সম্মেলনীকে অসহযোগ করে আয়কর কর্মচারী মহাসংঘ রাজপত্রিত অধিকারী সংঘ কড়া ব্যাজ পরিধান করে অহরাত্র ধারণা দিয়েছেন ମାଲକାନଗିରି ଜିଲ୍ଲା ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା ବ୍ଲକ ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳ ବାଲିମେଳା ଜଳ ଭଣ୍ଡାରରେ ଡଙ୍ଗା ବୁଡ଼ି ଦୁଇ ନିଖୋଜ ବ୍ୟକ୍ତି ଅଣ୍ଡ୍ରାପଲ୍ଲୀ ଗାଁର ପୋରାପଦର ଗାଁର ଦୁଇ ଜଣ ଜଣାପଡ଼ିଛି ଅନ୍ୟ ଜଣେ ପହଁରି ପହଁରି ଓରାପଦର ଫୁଛନ୍ତି ନାରିଙ୍ଗ ଝୋଲା ଗାଁରେ ସାପ୍ତାହିକ ହାଟ ସାରି ଏକ ଦେଶୀ ଡଙ୍ଗାରେ ତିନି ଜଣ ଫେରିବା ବେଳେ ଓରାପଦର ପାଖରେ ଡଙ୍ଗାଟି ବୁଡ଼ି ଯାଇଥିଲା ଗାଁ ଲୋକେ ଏବଂ ଜୋଡ଼ାମ୍ପୁ ପୁଲିସ୍ ଉଦ୍ଧାର କାର୍ଯ୍ୟ ଜାରି ରଖିଛନ୍ତି ନିଖୋଜଙ୍କ ସମ୍ପର୍କରେ ଏଯାଏଁ କୌଣସି ସୂଚନା ମିଳିପାରିନାହିଁ ନୟାଗଡ଼ ରାମେଶ୍ୱର ସାହିର ଏକ ଘର ଭିତରୁ ସନ୍ଦେହଜନକ ଅବସ୍ଥାରେ ଜଣେ କିନ୍ନରଙ୍କ ମୃତଦେହ ଉଦ୍ଧାର ମୃତ କିନ୍ନର ଇଟାମାଟି ଥାନା ଚନ୍ଦ୍ରଶେଖରପୁର ଗାଁର ବିଜୟ ମଲ୍ଲିକ ଓରଫ ଅଙ୍କିତା ସେ ଦୀର୍ଘ 3 ବର୍ଷ ହେଲା ନୟାଗଡ଼ର ଚିତ୍ରାଳୟ ମାଲିକ ଚିତ୍ତରଞ୍ଜନ ସାହୁଙ୍କ ପାଖରେ ରହି କଳାକାର ଭାବେ କାମ କରୁଥିଲେ ବାପିଙ୍କ ପାଖରେ ରହିବାକୁ ରାଜି ନ ହେବାରୁ ଅଙ୍କିତାଙ୍କୁ 3 ଦିନ ତଳେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ ନୟାଗଡ଼ ଆଣି ହତ୍ୟା କରାଯାଇଥିବା ଅଭିଯୋଗ ହୋଇଛି ତଣ୍ଟି ଚିପି ହତ୍ୟା ପରେ ଆତ୍ମହତ୍ୟାର ରୂପ ଦେବା ପାଇଁ ଉଦ୍ୟମ ହୋଇଥିବା ଅଭିଯୋଗ ଆଣିଛନ୍ତି ପରିବାର ଲୋକେ ଟାଉନ୍ ଥାନା ପୁଲିସ୍ ଶବ ଜବତ କରିବା ସହ ଅଭିଯୁକ୍ତ ଚିତ୍ରାଳୟ ମାଲିକକୁ ଅଟକ ରଖି ତଦନ୍ତ କରୁଛି
संबलपुर महानगर अंचल में पानी जल समस्या को नहीं प्रतिवाद जिला बीजेपी पक्ष आंदोलन सह विक्षोभ प्रदर्शन संबलपुर ब्रुक्स हल कार्यकर्ता पक्ष विक्षोभ प्रदर्शन बीजेपी अभियोग कर महानगर विभिन्न अंचल में केउठी पानी नहीं तो केउठी उभय पाइप पानी नहीं संबलपुर महानगर में सबु अंचल में जल जोगाण ठिक भाव चली प्रशासन कही पहाड़िया अंचल हो किसी स्थान में प्रेसर कम जो कम पा पहुंचुची से सबु अंचल में टैंकर जोगे दिनक दुई थर पा जोगा महानगर निगम तरफ कह केन्दुझरगढ़ पौरपालिकार दुई नंबर वार्ड में एवं उत्कट होइछि पानीय जल समस्या वार्ड में पाखापाखि 500 परिवार टैंकर पानी उपरे भरसा करि चलुछन्ति पानी नियंत्रण होतिबारु बाध्य होइ कोरु दूषित पानी व्यवहार करुछन्ति दीर्घ दिनरु पाइप जोगे पानी आसुनि पानी टांकी द्वारा जल जोगाण सुनिश्चित करबाकु लोके दाबी करिछन्ति बहुचर्चित सुमित तपस्विनी विवाद मामलें सरला द्वितीय पर्याय काउनसेलिंग उभय पति पत्नी हाइकोर्ट को मध्यस्थता केन्द्र में हाजर होते उभय को दीर्घ तीन घंटा धरने काउनसेलिंग किंतु सकारात्मक निष्कर्ष बाहरी पारि नाही आसंता मे 5 तारीख 4 तारीख में सुमित और तपस्विनी पुणि मध्यस्थता केन्द्र में हाजर होगाक कोर्ट देते निर्देश पूर्व उभय मध्यस्थता केन्द्र में दुई दुई थर हाजर होते भी कौन सुफल मिल पारिना इधवांग गांव मदरंगा जोड़ी रे जातीय जनजाति कमिशन को सुनानी केन्दुझर जिला सदर ब्लॉक मदरंगा जोड़ी गांव में लोकों समस्या सुनी जनजाति कमिशनर सदस्य अनंत नायक गत किछि वर्ष मध्ये गांव पुरुष शून्य हो पड़ा बेले महिला कमिशन को अवगत कर गांव निकट खणि में पुरुष माने काम करी रोगग्रस्त हो अल्प वयस प्राण हराउछन्ति अन्य केतेक पुरुष लोक एवं भी मृत्यु सह संग्राम करुछन्ति किंतु खणि मालिकों ठू पीड़ित को कौनसी प्रकार सहायता मिल नथिबा अभियोग आनिछन्ति रोगरे पीड़ित थिबा लोकों तुरंत उपयुक्त चिकित्सा सहायता जोगाइबा पई जनजाति कमिशन सदस्य विभागीय अधिकारी को निर्देश देछन्ति जाजपुर जिला बड़जना ब्लक में द्वितीय पर्यायर तीनि विद्यालय रूपातरण कार्य संपूर्ण हो बहु पुरतन चंडीखोल सरकारी विद्यालय और दर्पणगड़ सरकारी विद्यालय रूपातरण हो द्वितीय पर्यायर मोट 28 विद्यालय रूपातरण कार्य हाथ को नि संबलपुर सदर हस्पिटाल आरंभ होला डायलिसिस सेवा बुर्ला भीमसार पर सदर हस्पिटाल मागणारे डायलिसिस सेवा पाइबे रोगी सात शय्या विशिष्ट ए डायलिसिस सेवा केन्द्र किडनी रोगी सहायक हो मागणा सेवा किडनी रोगी माने ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम रे पंजीकरण करें गोटे रोगी डायलिसिस पर राज्य सरकार राही केयर डायलिसिस को 950 टंका प्रदान करेंगे रोगी कौन फी आदाय होना विभिन्न जिलार दलय पर्यवेक्षकों बीजेडी सभापति नवीन पट्टनायकों वन टू वन बैठक शेष हो पंचायत और पौर निर्वाचन फलाफल समीक्षा सह सांगठनिक दृढ़ता उपर आलोचना होता जो भोट कमी कौन कले भोट बढ़ से नहीं आलोचना ब्रह्मपुर आंबपुआ विवेक विहार गंजाम जिलार कुकुड़ा चाषी आंदोलन जातीय अंडा समन्वय कमिटी जोन कार्यालय को ताला पकाई विक्षोभकारी कार्यरत अध्यक्ष को ऑफिस रु बाहर कर देबा सह दाबी पूरण न होबा जाय कार्यालय खोल जाकु दियाजिब नाही बोली चासी देछंती चेतावनी नेशनल एग कोऑर्डिनेशन कमिटी असाधु व्यवसायी सह मिसि कम मूल्य अंडा दर धार्य करथिबारु चासी क्षति सहुछंती उपयुक्त दर निर्धारण न कले आंदोलन को व्यापक करबाकु गंजाम जिलार कुकुड़ा चाषी चेतावनी देछंती गंजाम हंसपुर सीमेंट व्यवसायी कृष्णचंद्र परिडा हत्याकांड घटना घटनारे चारि जनक अटक रखी पुलिस पचराउचरा करुछि गंजाम एसपी ब्रिजेश रायंक प्रतिश्रुति परे हटिछि धारणा मृत कृष्णचंद्र भाभी पत्नी परिवार को रेडक्रस पक्षरु 25,000 टंका आर्थिक सहायता परे धारणा हटिछि कृष्णचंद्र विवाह स्थिर होता युवती आत्महत्या करती हत्याकारी गिरफ दावी रास्ता रोक करते स्थानीय लोके समय संपृक्त युवती विष पी ब्रह्मपुर बड़ मेडिका मृत्यु हो बालेश्वर नीलगिरी निशाशक्त युवक उन्मत्त कांड विडीओ गाड़ी और पुलिस गाड़ी भंगारुजा काहाळिया अंचल युवक बीरा उरफ समीर पंडा नीलगिरी सहर दुर्गामंडप निकट में निशाशक्त अवस्था समीर लोक गाड़ी क्लोज कर पुलिस युवक को काबू कर मेडिकल को नालको कोयला अभाव प्रसंग में उच्चस्तरीय बैठक डाक हाइकोर्ट का निर्देश बैठक में केन्द्र कोयला खणि और शक्ति सचिवों सह नालको एमसीएल रेल विभाग वरिष्ठ अधिकारी जोग देवाक हाइकोर्ट देते निर्देश नालको को निरवच्छिन्न भाव बिला जोगाइबा बाबद बैठक में आलोचना
बैठकर फलाफल नहीं परवर्त शुणी में अवगत करा कोर्ट कहते अनेपटे अंतरीण निर्देश अनुजाई नाल्को को किसी रियाक जोगा दि जाए रेल विभाग पक्ष सत्यपाठ दाखल होती आसंता बुधवार मामलार परवर्त शुणी हो। बलांगीर भीमभोई मेडिकल कॉलेज रे रैगिंग जो हरियाणा निशांत आत्महत्या करथिबा घटना धीरे धीरे स्पष्ट होउची। निशांत तांकर जने बंधुक स व्हाट्सएप चैटिंग रे कॉलेज रे रैगिंग नेथिबा लेखिबा परे सत्यासत सामना को आसीछि। अधिक तदंत पई अवसरप्राप्त डाक्तरी टीम और नागरिक कमिटी मेडिकल कॉलेज रो डीन को भेटिथिले। डीन को उत्तर रे असंतुष्ट कमिटी अतिरिक्त जिलापाल को भेटी मेडिकल कॉलेज रो रैगिंग जनित अपमृत्यु रो निरपेक्ष तदंत करबा पई दाबी करिछन्। बलांगीर मेडिकल कॉलेज रो वर्षक मध्य दुई दुईट आत्महत्या घटना बुद्धिजीवी और छात्र समाज को आंदोलित करी छात्र को चाप मुक्त करिबारे जत्नवान होगाको एबीवीपी मुख्यमंत्री उद्देश्य से स्मारक पत्र देछि। कॉलेज पक्षर निशांत उद्देश्य से एक शोक सभा भी करा जाय छि। जीआरएस का संपत्ति देखी विजिलेंस झलका आयभरभूत संपत्ति ठूल अभियोग भुवनेश्वर कलाराहांग पंचायत जीआरएस बाबुली चरण पढ़ियारी रघुनाथपुर घर सह छह स्थान में भुवनेश्वर चढ़ाऊ चली चढ़ाऊ बेले रघुनाथपुर ठाब होती तीन महला विशिष्ट बड़ कोठा जार आनुमानिक मूल्य 1,24,00,000 टंका है। भुवनेश्वर और कटक मध्य मुख्य स्थान में 69 प्लॉट जमापड़। बैंक जमा और बीमा कागज जांच चली आगक आहरी संपत्ति ठाब हो पाए। रघुनाथपुर मौसमा मंदिर निकट में तीन महला घर दुई महला घर एक आजबेस्टस घर भी चढ़ाऊ हो। भुवनेश्वर आशीर्वाद प्लाजा आपार्टमेंट और कलाराहांग अफिस चढ़ाऊ होता चढ़ाऊ बेले बहुत गुरुत्वपूर्ण कागजपत सामग्री जबत हो चढ़ाऊ में तीन डीएसपी 10 इन्स्पेक्टर सामिल थे। बौद्ध जिला बाघरपुर कप्ता बिक्री डिल बेले माड़ बसला क्राइमब्रांच एसटीएफ अभियुक्त बेपारी प्रदेश महाकुड़ को गिरफ्त करी स्वतंत्र टास्क फोर्स निकटर 11 केजी ओजन जीवन कप्ता उद्धार होता वन्यजीव बेपार विदेशी लिंक नहीं खोलताड़ जारी रही एसटीएफ कहते। ओडिशा बरप्रत्यों जीवनी उपर आधारित नाटक उत्सव प्रथम दिन में मंचस्थ हो तेरे नाटकटी तेरे नाटकटी को परेषण कर रवींद्र मंडप नाटकटी को परेषण करते मन नाट्य संस्था आजादी की अमृत महोत्सव पालन अवसर में ओडिया भाषा साहित्य और संस्कृति विभाग ओडिशा संगीत नाटक एकाडेमी पक्ष नाटक उत्सव भुवनेश्वर रवींद्र मंडप अनुषित हो। सारा राज्य में तातीर प्रकोप दिन 10 तातीर थार्ड डिग्री उपकूल पश्चिम उत्तर दक्षिण सबुठ दे पारद डहड खरारे लोके आउटू पाउट राजधानी लगातार किसी दिन है 40 डिग्री उपर पारद रुता बेले गत 40.8 डिग्री तापमात्रा पापाग विभाग कहती आहरी ताति 5 दिन रभ्यंतरण ओडे 2-3 डिग्री तापमात्रा बढ़ आगामी 24 घंटा अनुगुण सोनपुर खोर्धा कटक नयगढ़ बौद्ध जिला को ग्रीष्म प्रवाह सतर्कता जारी करा जाई छी। आसंता 38 जाए एभली स्थित लग बौद्ध जिले असह्यता गत किदिन जिले में पारद 42 डिग्री उपर प्रबल खरा जो दिन 10 घर बाहरी होनी राजरास्ता सुनसान बंद हो दोकान बजार। एकाथर के उड़ीला 78,220 त्रिरंगा गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड कला भारत। बिहार भोजपुर दुलेर मैदान में केन्द्र गृहमंत्री उपस्थित में भारत आजादी की अमृत महोत्सव अवसर में उड़ीला रिकॉर्ड संख्यक त्रिरंगा। सामरिक व्यय में भारत विश्व में तृतीय 5 देश कर 62% खर्च शीर्ष में आमेरिका रही बेले चीन रही द्वितीय स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट पक्ष सूचना दी। सिप्री द्वारा प्रकाशित तथ्य अनुसार सामरिक व प्रतिरक्षा क्षेत्र में सबुठ अधिक व्यय करुथिबा प्रमुख 5 देश आमेरिका चीन भारत इंग्लैंड रूसिया सारा विश्व में होता सामरिक व्ययर 62% यह 5 देश कर विश्व में प्रथम थर पर देशगुड़िकर सामरिक खर्च 2.1 लाख कोटी डॉलर पहुंची। पुणि गिरफ हेले गुजरात विधायक जिग्नेश मेवानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्विटर में समालोचना कर गत गुरुवार से गिरफ होता। आसाम पुलिस एक स्वतंत्र टीम गुजरात पालनपुर अंचल विधायक जिग्नेश मेवानी को गिरफ्त कर। रविवार आसाम एक कोर्ट जमीन आवेदन शुणा संरक्षित रखा बेले सोमवार जमीन मिलता तेज से जेल बाहर बाहर आसाम पुलिस पुणी गिरफ्त कर पुणि के मामलें जिग्नेश को गिरफ्त कराता जाए स्पष्ट करनी पुलिस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्विटर में समालोचना करने पर आसाम कोकराझर जड़े बीजेपी नेता जिग्नेश विरोध में मामला रुजु करते देशद्रोह मामलें आसाम पुलिस गिरफ्त कर प्रधानमंत्री कार्यालय टार्गेट करुवा जिग्नेश
एणिकी तामिलनाडुर विभिन्न विश्वविद्यालय में सरकार ही कुलपति नियुक्ति करेंगे। पूर्व राज्यपाल क्षमता न्यस्त बेले खूब शीघ्र ता राज्य सरकार हाथ को आसो तामिलनाडु विश्वविद्यालय आईन में अणाई संशोधन। राज्यपाल क्षमता छड़ाई आनी राज्य सरकार हाथ में न्यस्त रही है। तामिलनाडु उच्चशिक्षा मंत्री के पोनमुड़ी विधानसभा यह बिल आगत करते जहां पारित हो बिल उपस्थापन बेले बीजेपी और एडीआई एडीएमके विधायक माने गृह उठि पड़ाइले बिल को समर्थन करने को सब दल विधायक को निवेदन करते मुख्यमंत्री एमके स्टालिन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को होम स्टेट गुजरात में राज्य सरकार विश्वविद्यालय कुलपति को नियुक्ति देखते देशर राजधानी दिल्ली में भुशुड़ा निर्माणाधीन कोठा दक्षिण दिल्लीर सत्यनिकेतन अंचल में कोठाटी भुशुड़ी माटी तले चापि होता पांच जन लोक उद्धार कर घटनास्थल में एनडीआरएफ टीम पहुंची उद्धार कर सत्यनिकेतन अंचल में एक भवन कार्य चली श्रमिक मैंने कार्य लगता बेले हठात किसी अंश भुशुड़ी पड़ा फल पांच जन लोक भग्नावशेष तले चापि होते खबर पाई एनडीआरएफ अग्निशम कर्मचारी पहुंच उद्धार कार्य कर। गुजरात पलटि हेरोइन चालाण रह पुणि थे जबत है बड़ परिमाण हेरोइन कांडला बंदर 1435 कोटी टंकार हेरोइन जबत कर बंदर निकट में गोटे कंटेनर भितर 205 केजी हेरोइन जबत हो। हेरोइन चालाण घटन पंजाब जन व्यक्ति को गिरफ्त कर डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस पक्षर् बड़ सर्च ऑपरेशन परे परिमाण हेरोइन जबत हो। ईरान गत वर्ष सेप्टेम्बर अक्टोबर मधे कांडला बंदर कांडला 17 कंटेनर्स आसा 17 कंटेनर मधर गोटे 1,448 कोटी टकर हेरोइन जबत होप्रिल 21 में गुजरात आतंकवाद स्क्वाड कहता जे डीआरआई सह मिशी कुछ जिले में कांडला बंदर कंटेनर स्टेसन में सर्च अपरेसन कर समय 200 केजी अधिक हेरोइन मिलता जार आनुमानिक मूल्य 1300 कोटी। गुईदा तथ्य आधार डीआरआई और एटीएस अधिकारी उत्तराखंड गोटे फार्म द्वारा कांडला बंदर कंसाइनमेंट जांच करते कंसाइनमेंट ईरान बंदर आवास पोर्ट गुजरात कांडला को आसा कंसाइनमेंट को 17 कंटेनर जदि निरापत्ता वैदेशिक संपर्क सार्वजनिक व्यवस्था विघ्न घटाइबा अभियोग में 16 यूट्यूब चैनल पर प्रतिबंधक लगे केन्द्र सूचना प्रसारण मंत्रालय आईटी नियम 2021 अनुयायी जरूरीकालीन नियम व्यवहार कर 10 भारतीय और 6 पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल पर कटकणा लग जा मंत्रालय कहा कथ सब यूट्यूब चैनल पर भयर वातावरण सांप्रदायिक विद्वेष और देश में सार्वजनिक व्यवस्था भंडूर करुवा संगीन अभियोग होता एथस मिथ्या और बिना जांचर सूचना प्रसारण करुते प्रतबंधक लगे 16 यूट्यूब न्यूज चैनल गुड़िक दर्शकों संख्या 68 कोटी अधिक 2024 साधारण निर्वाचन लगे कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी एक उच्च क्षमता संपन्न टास्क फोर्स गठन करते आसंता मसने उदयपुर में अनुषित हो चिंतन शिविर एने दल मुखपा रणदीप सूर्जेवाला सूचना देते विभिन्न राज्यर आगत प्राय 400 पुरुष और महिला सदस्य को नहीं चिंतन शिविर आयोजित हो सांप्रतिक राजनीतिक और अर्थनैतिक स्थिति पर आलोचना होगा नहीं सूचना मिली दुर्बलता क्यों रही सांगठनिक पुनर्गठन मध्यम किपर ताक सजाड़ी आलोचना हो निर्वाचन रणनीतिकार प्रशांत किशोर को दल में सामिल पर कंग्रेस पक्ष किसी स्पष्ट होनी पीके इतिमें कंग्रेस नेतृत्व सह अति कम्रे तीन थर बैठक डाकिले कंग्रेस पुनरुत्थान पर बहुसूत्री उपाय संबलित एक प्रेजेटेसन से देते लगातार दुई दिन धरी भारत में कोविड 19 मामला वृद्धि पाउछि दैनिक संक्रमण 2500 पाखापाखि देश में 24 घंटे 2483 पॉजिटिव चिन्हट सक्रिय आक्रांत संख्या 15636 देश में 187 कोटि 95 लक्ष अधिक डोज दि सर 24 घंटे सुस्थ 1970 जन मोट मृत्यु संख्या 3,23,622 बिक्री है ट्विटर शेषर एलन मस्क कथा राजी हेले कंपानी अंशधनकारी जहां बिक्री है ट्विटर एवं एलन मस्क दे प्रस्ताव में कंपानी राजी होता एने कंपानी उच्चस्तर बैठक में विचार विमर्श होता मस्क प्रस्ताव अनुसार प्रति शेयर मूल्य 54.20 डॉलर बिक्री होती यहां समुदाय 55 बिलियन डॉलर एलन मस्क को बिक्री करा कंपानी अनेपटे एलन मस्क ट्विटर किणवा नहीं पर विश्वव्यापी हईचय सृष्टि।
ଫୋର୍ବସ୍ ତାଲିକା ଅନୁସାରେ ବିଶ୍ୱର ସର୍ବଶ୍ରେଷ୍ଠ ଧନୀ ବ୍ୟକ୍ତି ଏଲନ୍ ମସ୍କ କମ୍ପାନୀ ଟେସ୍ଲା ଇଡିର ଅଂଶୀଦାର ହୋଇନଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। କିଛି ଦିନ ପୂର୍ବେ କମ୍ପାନୀର 9% ସେୟାର କିଣିବା ପରେ ମସ୍କ କମ୍ପାନୀର ବୋର୍ଡ ସଦସ୍ୟ ରହିଥିଲେ। ଏହାପରେ ସେ ଟ୍ୱିଟରରୁ ସବୁ ସେୟାର କିଣିବାକୁ ଏକ ପ୍ରସ୍ତାବ ଦେଇଥିଲେ। ପ୍ରତି ସେୟାର ପିଛା $54.20 ମୂଲ୍ୟ ଦେବାକୁ ସେ ପ୍ରସ୍ତାବରେ ଉଲ୍ଲେଖ କରିଥିଲେ। ଇମାନୁଏଲ ମାକ୍ରୋନ୍ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଭାବେ ନିର୍ବାଚିତ ହେବା ପରେ ପ୍ୟାରିସ୍ରେ ଜୋରଦାର ବିକ୍ଷୋଭ। ଭିଡ଼କୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରିବାକୁ ଲୁହବୁହା ଗ୍ୟାସ୍ ପ୍ରୟୋଗ କରାଯାଇଛି। ନିର୍ବାଚନ ଫଳାଫଳକୁ ନେଇ ଅସନ୍ତୁଷ୍ଟ ଏକାଠି ହୋଇଥିଲେ ଲୋକ। କେତେକ ସ୍ଥାନରେ ବିରୋଧ ଉଗ୍ର ରୂପ ଦେଇଥିଲା, ଯାହାକୁ ନେଇ ପୁଲିସ୍କୁ କେଉଁଠି ଲାଠିଚାର୍ଜ ପୁଣି କେଉଁଠି ଲୁହବୁହା ଗ୍ୟାସ୍ ପ୍ରୟୋଗ କରିବାକୁ ପଡ଼ିଛି। ରବିବାର ଘୋଷଣା ହୋଇଥିବା ନିର୍ବାଚନ ଫଳାଫଳରେ ଫ୍ରାନ୍ସ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଇମାନୁଏଲ ମାକ୍ରୋନ୍ ପୁଣି ଥରେ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଭାବେ ନିର୍ବାଚିତ ହୋଇଛନ୍ତି। ପ୍ରତିଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱୀ ତଥା ଦକ୍ଷିଣପନ୍ଥୀ ନେତ୍ରୀ ଲିପେନ୍ଙ୍କ ସହ ତାଙ୍କର ଲଢ଼େଇ ହୋଇଥିଲା। କଡ଼ା ଟକ୍କର ମଧ୍ୟରେ ମାକ୍ରୋନ୍ 58% ଭୋଟ୍ ପାଇ ବିଜୟ ହାସଲ କରିଛନ୍ତି। ପୂର୍ବରୁ ବିଭିନ୍ନ ଓପିନିୟନ୍ ପୋଲ୍ରେ ମାକ୍ରୋନ୍ଙ୍କୁ 57-58% ମିଳିବ ବୋଲି କୁହାଯାଉଥିଲା, ଯାହା ଠିକ୍ ସାବ୍ୟସ୍ତ ହୋଇଛି। 62 ଦିନରେ ପହଞ୍ଚିଛି ରୁଷିଆ ୟୁକ୍ରେନ୍ ଯୁଦ୍ଧ। ୟୁକ୍ରେନ୍ର ବିଭିନ୍ନ ସହର ଉପରେ ରୁଷିଆ ସେନାର ଆକ୍ରମଣ ଜାରି। ମସ୍କୋରେ ଆଜି ରୁଷିଆ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଭ୍ଲାଦିମିର୍ ପୁଟିନ୍ଙ୍କୁ ଭେଟିବେ ଜାତିସଂଘ ମହାସଚିବ ଆଣ୍ଟ୍ରୋନିଓ ଗୁଟେରସ୍। ଉଭୟଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଯୁଦ୍ଧ ସ୍ଥିତି ଓ କ୍ଷୟକ୍ଷତି ନେଇ ଆଲୋଚନା ହେବ। ସେଭଳି ଯୁଦ୍ଧରେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 2000 ନାଗରିକଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଥିବା ବେଳେ 52 ଲକ୍ଷ ଲୋକ ଏବେ ୟୁକ୍ରେନ୍ ଛାଡ଼ି ପଳାଇ ଗଲେଣି ବୋଲି ଜାତିସଂଘ ତରଫରୁ କୁହାଯାଇଛି। କିଭ୍ ଗସ୍ତରେ ଆମେରିକା ବୈଦେଶିକ ସଚିବ ଆଣ୍ଟ୍ରୋନି ବ୍ଲିଙ୍କେନ୍। ରୁଷିଆ ୟୁକ୍ରେନ୍ ମଧ୍ୟରେ ଚାଲିଥିବା ଯୁଦ୍ଧ 2 ମାସରୁ ଅଧିକ ସମୟ ବିତିଲାଣି। ଏଭଳି ସମୟରେ ଆଣ୍ଟ୍ରୋନିଙ୍କ ଗସ୍ତ ଅନେକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କରିଛି। କିଭ୍ରେ ୟୁକ୍ରେନ୍ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଜେଲେନ୍ସ୍କିଙ୍କୁ ଭେଟି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଆଲୋଚନା କରିଛନ୍ତି ଆଣ୍ଟ୍ରୋନି। ବେଶ କିଛି ସମୟ ଧରି ଏହି ଦୁଇ ନେତାଙ୍କ ଭିତରେ ଯୁଦ୍ଧର ସ୍ଥିତି ନେଇ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପଦକ୍ଷେପ ସମ୍ପର୍କରେ ଆଲୋଚନା ହୋଇଥିଲା। ସେଭଳି ୟୁକ୍ରେନ୍ର ଉତ୍ତର ପୂର୍ବ ଇଲାକାରେ ଚାଲିଛି ଘମାଘୋଟ ଯୁଦ୍ଧ। ରୁଷିଆ ସେନା ଲଗାତାର ଆକ୍ରମଣ କରୁଥିବା ବେଳେ ଏହାର ମହତ୍ତର ଜବାବ ଦେଉଛନ୍ତି ୟୁକ୍ରେନ୍ ସେନା। ଯୁଦ୍ଧ ମଧ୍ୟରେ ରୁଷିଆକୁ ପୁଣି ଥରେ ଆଲୋଚନା ପ୍ରସ୍ତାବ ଦେଇଛି ୟୁକ୍ରେନ୍। ଦୁନିଆର ସବୁଠୁ ବୟସ୍କ ମହିଳାଙ୍କ ଦେହାନ୍ତ ହୋଇଛି। ମୃତ୍ୟୁ ବେଳକୁ ତାଙ୍କୁ 119 ବର୍ଷ ବୟସ ହୋଇଥିଲା। ଜାପାନରେ ରହୁଥିବା ଏହି ବୃଦ୍ଧାଙ୍କ ନାଁ ହେଉଛି କେନ୍ ତାନାକା। ତାନାକା 1903 ଜାନୁଆରୀ 2 ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ। ତାଙ୍କ ଜନ୍ମସ୍ଥାନ ଦକ୍ଷିଣ ପଶ୍ଚିମ ଜାପାନର ଫୁକୁଓକା। 2019 ଗିନିଜ୍ ବୁକ୍ ଅଫ୍ ୱାର୍ଲ୍ଡ ରେକର୍ଡ ପକ୍ଷରୁ ତାଙ୍କୁ ବିଶ୍ୱର ସବୁଠୁ ବୟସ୍କ ଜୀବିତ ମହିଳା ମାନ୍ୟତା ମିଳିଥିଲା। ସେତେବେଳେ ତାନାକାଙ୍କୁ 116 ବର୍ଷ ବୟସ ହୋଇଥିଲା। କେନ୍ ତାନାକାଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ଖବରକୁ ଗିନିଜ୍ ୱାର୍ଲ୍ଡ ରେକର୍ଡ ପକ୍ଷରୁ ଟ୍ୱିଟ୍ କରାଯାଇଛି। ସାଂଘାଇ ପରେ ଏବେ ବେଜିଂରେ ବଢ଼ୁଛି ଆକ୍ରମଣ। ଦୀର୍ଘଦିନ ଧରି ଗୋଟିଏ ସଂକ୍ରମଣ ମାମଲା ନଥିବା ବେଳେ ବେଜିଂରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗତ 4 ଦିନ ହେବ କରୋନା ସଂକ୍ରମଣ ବଢ଼ୁଛି। ଏପ୍ରିଲ 22 ସୋମବାର ସନ୍ଧ୍ୟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବେଜିଂରେ 17 ନୂଆ ମାମଲା ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛି। ବେଜିଂର 16 ଜିଲ୍ଲାରୁ 8 ଜିଲ୍ଲାରେ ସଂକ୍ରମଣ ବଢ଼ୁଛି। ସାଂଘାଇ ତୁଳନାରେ ବେଜିଂରେ ସଂକ୍ରମଣ କମିଥିଲେ ସୁଦ୍ଧା ଟେଷ୍ଟିଂକୁ ତ୍ୱରାନ୍ୱିତ କରାଯାଇଛି। 3.5 ନିୟୁତ ଲୋକଙ୍କର ସାମୂହିକ ଟେଷ୍ଟିଂ ବେଜିଂରେ ହେବ ବୋଲି ପ୍ରଶାସନ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛି। ଚେନ୍ନାଇ ସୁପର କିଙ୍ଗ୍ସକୁ ହରାଇଲା ପଞ୍ଜାବ। ଚେନ୍ନାଇକୁ 11 ରନ୍ରେ ପରାସ୍ତ କଲା ପଞ୍ଜାବ କିଙ୍ଗ୍ସ। 8ଟି ମ୍ୟାଚ୍ରୁ ପଞ୍ଜାବର ଚତୁର୍ଥ ବିଜୟ ତାଲିକାର ଷଷ୍ଠ ସ୍ଥାନରେ। ପଏଣ୍ଟ ତାଲିକାର 9ମ ସ୍ଥାନରେ ରହିଛି ଚେନ୍ନାଇ ସୁପର କିଙ୍ଗ୍ସ। ମ୍ୟାଚ୍ରେ ଚେନ୍ନାଇ ସୁପର କିଙ୍ଗ୍ସ ସମ୍ମୁଖରେ ପଞ୍ଜାବ କିଙ୍ଗ୍ସ 188 ରନ୍ର ବିଜୟ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଧାର୍ଯ୍ୟ କରିଥିଲା। ଜବାବରେ ଚେନ୍ନାଇ ସୁପର କିଙ୍ଗ୍ସ 6 ୱିକେଟ୍ ବିନିମୟରେ 176 କରିପାରିଥିଲା। ସବୁ ସରିଛି ଖବର, ଫଟାଫଟକୁ ଏଇଠି ରଖୁଛୁ। ନମସ୍କାର।